हटा दे, हटा दे ना। नहीं बोला बंद है। कौन सा नदी का? और कहाँ पर भरा है? इधर ही है, इसको देखने के लिए बुला रहे थे। इसको तभी यहाँ ज्यादा था, इतने तक नहीं था, हम लोग आए थे दीदी। पानी कम हो गया। देखिए देखिए, एक बारिश हो रही है इधर। हाँ ना, पानी आ रहा है। यहाँ से कितना भयंकर आ रहा है उधर से। इस जगह ना जाओ साइड में मतलब। रोशनी दी, तो चप्पल आ गए, उधर चप्पल।